अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी लिटिल शेफ दुजाजा। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही मज़ेदार माइक्रोवेव ब्राउनी की रेसिपी। और इसमें मैं आपको बताऊंगी कि ब्राउनी किस तरह नरम और खस्ता बन के रेडी होगी। तो देर किस बात की, चलें अपनी रेसिपी की तरफ बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हमने एक बाउल लेना है, उसमें हमने 4 अंडे ऐड करने हैं, यानी कि एग्स। ये आप याद रखना, जो अंडे होंगे वो रूम टेम्परेचर के होने चाहिए, ये फ्रिज में रखे हुए यूज़ नहीं करने। तो हमने एग्स इसमें ऐड कर लिए रूम टेम्परेचर के। अब हम इसको अच्छी तरह से हैंड बीटर की मदद से बीट कर लेंगे। तो देखें, इसको मैंने अच्छी तरह से बीट कर लिया। बीट करने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे 1 कप शुगर। मैंने इसमें नॉर्मल शुगर ऐड किया है, अगर आप चाहें तो इसमें आइसिंग शुगर भी ऐड कर सकते हैं। हमने शुगर ग्रेजुअली ऐड करनी है, थोड़ी थोड़ी करके एग में ऐड करनी है और साथ साथ हैंड बीटर की मदद से बीट करते जाना है। तो देखिए, इसको मैं अच्छी तरह से बीट कर लेती हूँ। अभी मैं इसको अच्छी तरह से ब्लेंड कर लूँगी। मैंने ब्लेंड इसलिए किया है क्योंकि मैंने नॉर्मल शुगर ली थी, आइसिंग शुगर नहीं ली थी, इसलिए ये अंडे में अच्छी तरह से ब्लेंड हो जाएगी। आप अगर चाहें तो आइसिंग शुगर भी यूज़ कर सकते हैं, पर उसमें ब्लेंडर की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए, मैं इसको अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेती हूँ जब तक चीनी अच्छी तरह से पिस ना जाए। तो देखिए, चीनी अच्छी तरह से पिस गई है और ये अंडा जो है हल्का हल्का फ्लफी बनना शुरू हो गया। देखें, इसके ऊपर झाग आना शुरू हो गई है। तो इस पॉइंट पर अब हमने इसको बीट कर लेना है। अब मैं इसको इलेक्ट्रिक बीटर की मदद से बीट कर रही हूँ 5 to 6 मिनट के लिए। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है तो आप हैंड बीटर की मदद से भी बीट कर सकते हैं। इस स्टेप से ये जो है, इसका बैटर बहुत ही स्मूथ बन के रेडी हो जाएगा। तो अब हमने इस पॉइंट पर इसमें 1 कप कुकिंग ऑयल ऐड करना है। ये भी हमने ग्रेजुअली ऐड करना है, थोड़ा थोड़ा ऐड करके बीट करते जाएंगे। जितनी हमने शुगर लेनी है उतना ही हमने इसमें ऑयल ऐड करना है। ऑयल से ही ये ब्राउनी खस्ता बन के रेडी होती है। तो देखिए, मैंने इसमें ऑयल ऐड कर लिया। अब मैं इसको थोड़ी देर और बीट कर लेती हूँ। इस पॉइंट पर अब मैं इसमें ऐड करूँगी वनीला एसेंस। ये तकरीबन 1 टेबलस्पून के बराबर है। इससे इसमें बहुत ही प्यारा फ्लेवर आ जाएगा। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो देखिए, मैंने इसको दोबारा थोड़ा सा बीट कर लिया। तो देखिए, माशाल्लाह बहुत ही स्मूथ सा हमारा ये मिक्सचर रेडी हो चुका है। तो चलिए, अब हम इसका नेक्स्ट स्टेप कर लेते हैं। तो अभी हमने एक छाननी लेनी है, उसके अंदर हम 1.5 कप मैदा ऐड कर लेंगे, यानी कि 1 and 1/2 कप। तो देखें, इसमें मैंने मैदा ऐड कर लिया। अब हम इसमें कोको पाउडर ऐड कर देंगे 6 टेबलस्पून। मैंने 6 टेबलस्पून ऐड कर लिया। अब हम इसमें बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे 1.5 टीस्पून के बराबर ऐड करेंगे और फिर इसमें बेकिंग सोडा ऐड करेंगे। ये तकरीबन 1/2 टीस्पून के बराबर होगा। अब ये बेकिंग सोडा से ये अच्छे से फूलता है और आप याद रखना, जिस चीज़ में कोको पाउडर यूज़ होगा उसी में हमने बेकिंग सोडा ऐड करना है। तो देखिए, हमने इसको अच्छी तरह से छान लिया है। छानने से ही ये बहुत खस्ता बन के रेडी होता है। आप जितनी बार इसको छानेंगे ये नरम और खस्ता बनेगा। तो मैंने इसको 3 से 4 बार छान लिया था अच्छी तरह से। अब मैं इसको अंडे वाले मिक्सचर में थोड़ा थोड़ा करके ऐड कर रही हूँ और इस तरह से इसको मिक्स कर रही हूँ। तो देखें, बहुत ही आसानी के साथ हमारी माइक्रोवेव ब्राउनी रेडी हो सकती है, वो भी घर पर। तो देखिए, मैंने सारा इसमें ये फ्लोर वाला मिक्सचर ऐड कर लिया। तो देखिए, इसकी थिकनेस कितनी है, ये बिल्कुल आइडियल थिकनेस है, इतनी ही आपकी होनी चाहिए। तो देखिए, माशाल्लाह ये हमारा बैटर रेडी हो चुका है। तो देखिए, अब तो हमने बैटर रेडी कर लिया। अब हम इसको साइड पर रख लेते हैं। दूसरी साइड पर हमने एक डिश लेनी है। अब मैं उसमें ऑयल जो है अच्छी तरह से ग्रीस कर लूँगी। मैं माइक्रोवेव ब्राउनी बना रही हूँ, इसलिए मैंने शीशे का बाउल लिया है। तो अब मैंने इसको अच्छी तरह से ग्रीस कर लिया। अब हम इसमें ब्राउनी का मिक्सचर ऐड कर देंगे। तो देखें, ये मिक्सचर मैंने अच्छी तरह से ऐड कर लिया। अब मैं इसमें शाशले स्टिक की मदद से इस तरह से ऊपर जो बबल हैं ये इस तरह से मैं ख़त्म कर लूँगी। इससे बिल्कुल स्मूथ बनेगा। और आप लोग मुझे कमेंट में बताना किस चीज़ की फेवरेट है ब्राउनी। मुझे तो ब्राउनी बहुत ही पसंद है। और मैंने नेट पे देखा था कि ये जो मैं प्रोसेस कर रही हूँ ना, ये डिश पे साइड पे हल्की हल्की ब्राउनी लगाने से ये जो हमारी इसकी कॉर्नर्स है बिल्कुल फ्लैट बनेंगे। तो अब हम इसको ट्राई करते हैं कि ये वर्क करता है या फिर नहीं। ट्राई करने में क्या हर्ज है।
तो देखिए मैंने कर लिया। अब मैंने इसको बेक कर लिया 5 to 6 मिनट के लिए, सॉरी माइक्रोवेव कर लिया। तो देखिए हमारी बहुत ही मज़ेदार माइक्रोवेव ब्राउनी रेडी हो चुकी है। अब मैं इसमें ये चाशनी स्टिक घुसा के चेक कर रही हूँ, और अगर इसमें ब्राउनी लग जाए थोड़ी सी, इसका मतलब अच्छी तरह से नहीं पकी। देखिए हमारी बिल्कुल भी ब्राउनी नहीं लगी। अभी हमें इसकी सरफेस जो है थोड़ी सी शाइनी करने के लिए इसमें चॉकलेट सॉस ऐड करूँगी मैं इसके ऊपर, और उसको अच्छी तरह से स्प्रेड कर लूँगी। आप चॉकलेट सॉस घर पर भी बना सकते हैं, उसकी रेसिपी भी मैं आपके साथ जल्दी शेयर करूँगी। तो देखिए बहुत ही मज़ेदार हमारी ब्राउनी रेडी हो चुकी है। अब मैं आपको इसको कट करके बताती हूँ। तो देखिए माशाल्लाह हमारी बहुत ही मज़ेदार माइक्रोवेव ब्राउनी रेडी हो चुकी है, और वो भी बहुत ही आसानी के साथ। मुझे उम्मीद है आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। इफ़ यू एंजॉय माय चैनल, प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल आइकन। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।